गुड मॉर्निंग साथियों। हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने मंदिर भट्ठी या स्मेल्टिंग प्लांट, जिसको हम ब्लास्ट फर्नेस बोलते हैं, तो उसके प्रोडक्शन क्या कॉस्ट पड़ती है, क्या आउटपुट होता है, इसके बारे में थोड़ा सा ज्ञान दे रहा हूँ। इसलिए आप लोग हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि हमारा मनोबल बढ़ता रहे। तो सबसे पहले लेता हूँ मैं मंदिर भट्टी। ये सिंगल मंदिर भट्टी यानी ब्लास्ट फर्नेस। इसकी कॉस्ट पड़ती है लगभग 30 लाख रुपए। कॉस्ट पड़ती है 30 लाख रुपए। प्लांट यानी कि अब भूमि और पेपर वर्क अलग। अब इसका प्रोडक्शन है वो महीने में, आप एक महीने में 200 टन स्क्रैप कैपेसिटी होती है। 200 टन कैपेसिटी होती है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ 10 टन पर आपका बचत क्या है। तो 10 टन सपोज आज की रेट पर 10 टन स्क्रैप खरीदोगे तो कॉस्ट है उसकी 90 मतलब 9 लाख रुपए। 9 लाख रुपए मतलब 10 टन की कैपेसिटी है 9 लाख। 10 टन का लागत स्क्रैप। अब 10 टन स्क्रैप में आपको लेड मिले। ये तो हो गई स्क्रैप कॉस्ट। उसके बाद में लेबर कॉस्ट। लेबर कॉस्ट आपकी हुई 10 टन पे 8,000। अब हुआ इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी 320 यूनिट इंटू 4 4 डेज इंटू 10 यानी कि 12,800 रुपये। ये हुआ। इसके बाद में अदर कॉस्ट मानो। अदर कॉस्ट में आपको मान लो 10,000 रुपये, जैसे स्क्रैप को लाने का किराया भाड़ा मानो, ऑफिस एक्सपेंसेस मानो, ये सब ये हो गया अपना 10,000। अब को चारकोल
चारकोल हो गया अपना 3,000 रुपये, यानी कि 2,000 एक्स्ट्रा मान लीजिए, 5,000 मानो। अभी लमसम में चलाओगे तो आपको 3,000 पड़ेगा। अकेला 10 टन ही चलाओ तो थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा, इसलिए 5,000 मान लीजिए। तो ये तो हो गई आपकी टोटल लागत। तो टोटल लागत हो गई 7, 8, 15, मतलब 9,35,000 रुपये हो गए वो टोटल कॉस्ट। अब इसमें आउटपुट क्या है? आउटपुट हो गया लेड अपना 6,400 kg लेड आउटपुट होगा इसमें, जिसकी 150 रुपये किलो के हिसाब से 9,60,000 रुपये हुआ। नौ लाख 60,000। इसके बाद में आपको मिलेगा दूसरा पीपी बॉक्स। पीपी बॉक्स आपको मिलेगा तो इसमें करीबन 400 kg पीपी बॉक्स मिलेगा एट दी रेट 50 पर kg। तो यह आपका हो गया 20,000 रुपये। तो टोटल आपका हो गया 9,80,000। लागत आपकी हो गई, कॉस्ट हो गई 9,35,000। अब आपका बचत हुआ 45,000 रुपये 10 टन पर। 10 टन पर अब सपोज आप 200 टन स्क्रैप यूज में लेंगे महीने में, तो 200 टन पे हो गया इंटू 20, 1, 2, 3, 4, 90। तो महीने में आपका हो गया 9 लाख रुपया। एक महीने की आपकी बचत है वो 9 लाख रुपये है। ये आपका बचत है। अब आप जितना स्क्रैप चलाओगे, 100 टन चलाया तो 4.5 लाख हुआ। इस ज़्यादा चलाया 200 तक चलाया तो 9 लाख रुपये। मैक्सिमम 9 लाख है, मिनिमम आप जितना